हरियाणा में धुंध और ठंड ने आफत मचाई और राजस्थान में आकर हमने राहत पाई। जय श्री राम सभी भाइयों को। आसमान साफ है और सूरज भी निकलने की तैयारी में है। सूरज के निकलने से पहले ही हमने अपना सफर शुरू कर दिया। दौसा पार कर हम दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस पर पहुंचे। एग्जिट लेकर टोल कटाकर दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस पर गाड़ी चढ़ाई। एक्सप्रेस पर 90 किलोमीटर सफर करके हम एग्जिट लेकर टोल कटाकर सवाई माधोपुर पहुंचे। कंटिन्यू 6 घंटे बिना रुके गाड़ी चलाई और अपनी गाड़ी दर्रा पहुंचाई। दर्रा के घाटों और ट्रैफिक को पार करते हुए हम रात 7 बजे तक एमपी बॉर्डर पहुंचे। बॉर्डर पर बिना मतलब के 300 रुपए का भुगतान किया और बॉर्डर साइड से होते हुए एमपी में प्रवेश किया और थोड़ी देर सफर करके होटल पर गाड़ी लगाई। अगर आगे जाएंगे तो तरपाले कट जाएंगी। इस वीडियो में इतना ही। गुड नाइट।